2016 में मिजोरम के गांव में हुई ये घटना इतनी रहस्यमय थी कि आज तक कोई पक्की वजह नहीं मिली, क्योंकि एक साफ दिन अचानक आसमान से ऐसा जोरदार स्काई बूम सुनाई दिया कि पूरे गांव की जमीन हिल गई। लेकिन कहीं कोई धमाका, आग या विमान का निशान तक नहीं। लोग घरों से बाहर भागे, कुछ ने पहाड़ियों की तरफ देखा तो बस हल्की गूंज सुनाई दी, मानो आसमान खुद फट पड़ा हो। स्थानीय टीमें पहुंची, वैज्ञानिकों ने भी जांच की, पर कोई साफ जवाब नहीं मिला कि ये सोनिक बूम था, बादलों की गड़गड़ाहट या प्रकृति का कोई अनदेखा खेल। क्लाइमैक्स तब आया जब उसी हफ्ते दोबारा हल्की गूंज सुनाई दी और गांव वाले समझ गए कि ये मामला अब भी अनसुलझा है। ऐसी अनबिलीवेबल इंडियन घटनाओं के लिए फॉलो जरूर